राम राम भाई सारे भाइयों ने। सुबह उठ के गया मैं पार्क जाने के बाद तेरे भाई ने बढ़िया शूट मार दिया रनिंग का। उसके बाद भाई सपाटे मारने लग गया। इसके भी 3 सेट बैठा दिए तेरे भाई ने बढ़िया बढ़िया। फिर उसके बाद भाई दूसरी तरह सपाटे मारे। पहली बार ट्राई करी थी तेरे भाई ने, ये भी 3-4 बैठा दी। इसी लगी तो भाई आगे तो और बढ़िया मारने की कोशिश करूँगा। और भाई तेरा भाई चला गया फिर बोले के ध्यान में ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय। फिर तेरे भाई ने दिख गया नीम पर चढ़ गया मैं। उसके बाद कच्ची कोपड़ तोड़ी और फिर एक दातुल तोड़ ली तेरे भाई ने। फिर देख गया जामुन का पेड़, काली कलुट्टी जामुन तोड़ ली मुट्ठी भर का। उसके बाद भाई तेरा भाई नहा धोकर मंदिर चला गया और फिर हनुमान चालीसा पढ़ी और माथा टेक का बजरंग बली आ गया। और बोलो सभी जय श्री राम।